नाम क्या है आपका? अयूब खान। अयूब खान। अयूब भाई कहाँ से है जी आप? जियागुड़ा। जियागुड़े से। क्या प्रॉब्लम क्या थी अयूब भाई आपको? ये जो रीढ़ की हड्डी का बोझ बढ़ गया, रक्त लग रहा मुझे। जी, कब से था वो प्रॉब्लम आपको? 20-25 साल से था। अभी आप हमारे पास आए वक्त कितना साल रहा था? बहुत ज़्यादा था, बैठने करने मुश्किल थी। हाँ, अभी पहली बार आए ना आप हमारे पास? पहली बार में आपको कितना फ़र्क हुआ 100 में से? 80% होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब ये हमारे व्यूवर्स जो देख रहे हैं यूट्यूब पे, उनके लिए कुछ आप सजेशन दे सकते तो दीजिए। कैसा है ट्रीटमेंट, क्या है? कुछ दवा खिलाया आपको? नहीं। कुछ लगा है आपको? नहीं। माशाल्लाह, एक वक्त में आपको 80% फ़र्क होगा। आपका ये वीडियो हम यूट्यूब पे डाल सकते हैं भाई? डाल सकते हैं। ठीक हो गया, अस्सलाम वालेकुम।